الذي لا يفره المنع والجمود ولا يكفيه الإعطاء والجود إذ كل معط منتقص سواه وكل مانع مذموم ما خلا هو المنان بفوائد النعم وعوائد المزيد والقسم ما اختلف عليه دهر فيختلف منه الحال ولا كان في مكان فيجوز عليه الانتقال جلت عظمته والصلاة والسلام على سر الله في كل موجود نقطة دائرة الوجود صاحب اللواء الحمد والمقام المحمود أبي القاسم وأهل بيته الطيب من الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس والطهر أراهم تطهيرا أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين صلى الله عليه وسلم بالآخر اس فریضے کو بھی ادا کرنا پڑا اور اپنے اس عزیز ساتھی کی مفارقت کے سلسلے میں اس مجلس ایصال ثواب کا انعقاد قرار پایا جس کی فکر صالح تھی اور جس کا رخ حیات ایک ہی سمت تھا میں اس سلسلے میں کسی تفصیلی تقریر کے لیے تیار نہیں ہوں میری ناسازی امزاج کا تقاضا نہیں کہ کوئی طویل تقریر کی جائے بہرحال سورہ یاسین میں جو قرآن مجید کا 36 سورہ ہے یہ آیت ہے کہ ہم نے اس کو شعر کا علم نہیں دیا وَمَا عَلَّمْنَاهُ الشِّعْرَ وَمَا يَنْبَغِي لَهُ اور نہ اس کو زیب دیتا ہے وَمَا عَلَّمْنَاهُ الشِّعْرَ وَمَا يَنْبَغِي لَهُ ہم نے اس کو شعر کا علم نہیں دیا ہم نے اس کو تعلیم نہیں دی شعر کی اور نہ اس کو زیب دیتا ہے ان ہوا الا ذکر وقرآن مبین یہ فقط ذکر ہے اور قرآن مبین اس سلسلے میں کلام مجید نے جگہ جگہ
इस बात की वजाहत फरमाई जैसे सूरह सफ़ात जो कुरान मजीद का 37वां सूरह है कि बल यकूलून आइन्ना लतारेकु आलेहतना ले शायर मजनून। काफिर ये कहते हैं कि दीवाने शायर की बात में आकर के अपने खुदाओं को छोड़ दें, यानी जब पैगंबर कुरान पढ़ते थे तो सब मुअल्लकात के पढ़ने वाले अरब के हमदा और मुहीत इल्म रखने वाले शायर उसको भी शेर समझते थे और बार बार ये कहते थे कि दीवाने शायर की बात में आके हम अपने खुदाओं को छोड़ दें। मना किया जाते वाजिब ने मकाम खातम के लिए कि उसको शेरियत से मंसूब किया जाए या जाते खातम को शायर कहा जाए। हमने शेर की तालीम नहीं दी, शेर नहीं। और अजीब इत्तेफाक यह है कि पहली वही जो आई बहरे करीम है بسم الله الرحمن الرحيم مفعول مفعول فاعلان بحر صریح پہلی وجہ دنیا حیران وہ عرب جو شعر میں درجہ کمال رکھتے تھے انہوں نے پہلی وحی کو دیکھ کے کہا یہ تو وزن ہے ذات واجب نے کہا وزن صحیح شعر نہیں ہے ایک عجیب بات ہے یہ جب کبھی تقریر ہوتی ہے خدا گواہ ہے اس میں کبھی تصور بھی نہیں ہوتا کہ اظہار معلومات کی کوشش کی جائے مگر میرا دل چاہتا ہے کہ میرے ساتھی کچھ مسائل کو جان کر گھروں کو جائیں کچھ مسائل سے واقف ہو کے گھروں کو جائیں اس لیے کوشش کرتا ہوں آپ کو معلوم ہے کہ عرب میں عجم میں 19 بحریں علم عروض کی 19 بحریں کل اور 19 بحروں کا یہ عالم ہے 19 اوزان کا کہ اس کو ایک جگہ جمع کیا یہ کہہ کر رجز خفیف و رمل منصرح دگر مشتق بسیط و وافر و کامل حزج طویل و مدید مزارع و متقارب سری و مقتضب است مشاکل و متدارک قریب و نیز جدید یہ 19 اوزان ہیں اس کو ایک چار مصروں میں جمع کر لیا گیا 19 اوزان مگر اہل عرب کے لیے 5 اوزان لازمی عرب 5 اوزان کو استعمال کرتے ہیں جس کو عجم استعمال نہیں کرتے وہ 5 اوزان یہ ہیں کہ طویل مدید بسیط وافر کامل یہ 5 اوزان ہیں جس کو عرب استعمال کرتے ہیں عجم استعمال نہیں کرتے اور ہم تو استعمال ہی نہیں کرتے برحال اس سلسلے میں معلومات کے لیے ظاہر ہے کہ میرے وہ بزرگ یہاں موجود ہیں کہ جن کا یہ روز کا مشغلہ ہے مگر صرف حافظے کو تازہ کرنے کے لیے اس میں طویل وہ ہے کہ جس میں سب معلقات کا پہلا قصیدہ ہے قفا نبک من ذکرہ حبیب و منزلی فعول مفاعل فعول مفاعل یہ بحر طویل ہے جو عرب کے لیے مخصوص اور اس کے بعد مدید مدید ایک عجیب بحر ہے جو آپ سب کو یاد ہے فائلاتن فائلن فائلاتن فائلن یہ چار مطلب مگر ہم استعمال نہیں کرتے اس کے بعد
بسیط ہے مستفعل فاعل مستفعل فاعل چار مرتبہ جس کو ہم استعمال نہیں کرتے. اس کے بعد ہے وافر اور وافر ہے مفاعلتن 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 مفاعلتن. اور اس بات ہے کامل یہ بحر ہے پانچویں عرب کی متفاعل متفاعل بلغ العلا بکمالہ کشفت تجا بجمالہ حسنت جمیع قتالہ. اور اس کے بعد آخری مصرے میں اضمار کا ذہاب ڈال دیا صلو علیہ وآلہ. اس ذہاب کے آ جانے سے اس رباعی نے ایک عجیب کیفیت پیدا کی. میری ہمیشہ درخواست یہ ہوتی ہے کہ مسلمان کم از کم سادی کے چوتھے مصرے پہ تو عمل کرے. آج تک یہ بات ہی سمجھ میں نہیں آئی صلی اللہ علیہ وسلم کی. یہ آل ہی درمیان سے گرتا کیسے ہے؟ بہرحال یہ بحر کامل ہے متفاعل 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 بلغ العلا بکمالہ. یہ پانچ اوزان عرب کی. اور اب سلسلہ تقریر یہ ہے کہ قرآن کی اکثر آیتیں ان پانچ اوزان میں. قرآن کی اکثر آیتیں ان پانچ اوزان میں اور اس کے علاوہ بعض بعض مقامات پر پوری آیت رمل میں پوری آیت مضارع میں. یعنی دنیا حیران ہے کہ وزن آیت کے ساتھ ساتھ جا رہا. ایسا معلوم ہوتا ہے کہ قرآن ناموضوع نہیں. نہ موضوع نہیں مگر شعر نہیں. قرآن نہ موضوع نہیں مگر شعر نہیں. اور عجیب بات یہ کہ جس مقام پر سورہ رحمان میں 31 مرتبہ فَبِعَيَّ عَلَىٰ رَبَّكُمَا تُكَذِّبَانِ ایک وزن ہے. اس کا پورا ایک وزن ہے. 31 مرتبہ دہرایا گیا. جیسے آپ کسی مخمس میں یا مصدف میں پانچویں یا چھٹے مصرے کو مسلسل دہراتے جاتے ہیں ویسے قرآن سورہ رحمان میں فَبِعَيَّ عَلَىٰ رَبَّكُمَا تُكَذِّبَانِ کو دہراتے جا رہا ہے. اور اس کے بعد ایک اور منزل پر وَيْلٌ يَوْمَئِذٍ لِّلْمُكَذِّبِينَ 10 مرتبہ ایک چھوٹے سے سورے میں 10 مرتبہ مرسلات کے وَيْلٌ يَوْمَئِذٍ لِّلْمُكَذِّبِينَ. اور اس کے بعد پھر یہ تحدید یہ شعر نہیں ہے. خصوصیات سارے موجود وزن موجود اور پھر عجیب عجیب آلے کہ جہاں مولانا روم اپنے دیوان کے بیشتر حصے کو آیتوں کے لیے وقف کر دیں پس ادم گردم مدم چون ارغنو گویدم منا الہ راجعون. یا آپ کے پاس صبح کو طائران خوش الہام پڑھتے ہیں کل من علیہ فان. آپ نے دیکھا یعنی قرآن کے جس حصے کو چاہیں گے آپ وہ وزن میں آ جائے گا. رمل اور رمل کے ساتھ زحاف پڑا ہوا لا تدعو مع اللہ الہ آخر پورا وزن رازے لا تدعو مع اللہ الہ آخر در سمجھنا ہو تو دیکھو وہ کھڑے ہیں شبیر. خدا کے سوا کسی اور کو نہ پکارو. لا تدعو مع اللہ الہ آخر رازے لا تدعو مع اللہ الہ آخر در سمجھنا ہو تو دیکھو وہ کھڑے ہیں شبیر. پوری آیتیں جہاں مصرع بن جائے اور وَفَبِعَيَّ عَلَىٰ رَبَّكُمَا تُكَذِّبَانِ کو 31 مرتبہ دہرائے
وَإِنُ يَوْمَئِذٍ لِلْمُكَذِّبِينَ کو 10 مرتبہ ایک چھوٹے سے سورے میں دہرا ہے اور پھر آواز یہ آئے کہ شاعر مجنون نہیں ہے وَمَا عَلَّمْنَاهُ الشعر ہم نے اس کو شعر کا علم نہیں دیا تو آپ نے دیکھا کہ وزن موجود بہرے درست تو آخر ہوتا کیا ہے جو کہا کہ نبی شاعر نہیں جو کہا کہ نبی شاعر نہیں ہے اوزان بتلا دیئے ہمت ہے تو فَبِعِيَا لَائِ رَبَّكُمَا تُقَذِّبَانْ پہ ایک مصدق کہہ ڈالو ہمت ہے تو وَإِلَيْنْ وَإِلُنْ يَوْمَيْزِنْ لِلْمُقَذِّبِينَ پہ ایک نظم کہہ ڈالو ایک ایک آیت کو لے لو وزن بنا لو مگر نہیں وہ شاعر نہیں اس لیے کہ چونکہ شعر ایک کوشش ہے ایک سعی ہے فکر و تخیل انسانی کی کہ جو پرواز کرے ان بلندیوں میں کہ جہاں راہ حق نہ ملے تو بہر جا آپ شرط دیکھ رہے ہیں فکر و تقیل کی وہ پرواز ہے کہ جہاں راہ حق نہ ملے تو بہر تو یہ امکان جب پیدا ہو جاتا ہے کہ راہ حق نہ ملے تو اس امکان کو بھی ہٹانا مقصود تھا ذات خاتم سے وَمَا عَلَّمْنَاهُ الشَّعْرَ ہم نے اس کو شعر کا علم نہیں دیا ہے ہم نے اس کو شعر کا علم نہیں دیا ہے اس امکان سے ہٹانا تھا اس لیے کہ جس کو ہم قرآن کہہ رہے ہیں وہ ہماری نسبت ہے جس کو تم شعر کہتے ہو وہ تمہاری نسبت ہے تمہارے تخیل و فکر کی تخلیق شعر ہے ہمارے امر کا مظہر وہی ہے ان ہوا الا ذکر و قرآن مبین یہ ذکر ہے اور قرآن تو اب ان اوزان کو بتلا کر عرب کے شعرا کی قوتوں کو دیکھ یعنی یہ جانتے ہوئے کہ موسیٰ کے زمانے میں ساحر تھے عیسیٰ کے زمانے میں طبیب تھے ختمی مرتبت کے زمانے میں ادیب و شاعر تھے موسیٰ کے لیے عصا لازم ہے عیسیٰ کے لیے مسیحائی لازم ہے محمد کے لیے قرآن لازم ہے تاکہ شعرا جان لیں ادیب جان لیں لغت پر عبور رکھنے والے جان لیں اپنی زبان پر ناز کرنے والے جان لیں کہ قرآن ادب کا کتنا بڑا خزانہ ہے مگر اس کے ساتھ وضاحت بھی کرتے ہیں اور کہا کہ جب یہ انسان کوشش کرتا ہے اور اپنی فکر کو بلندیاں پہ لے جاتا ہے اگر بہک جائے تو کبھی اس وادی میں ہے کبھی اس وادی میں ہے اور پھر جو پیغام دیتا ہے اس پر عمل نہیں کرتا اسی لیے سورہ شعراء میں جا کر پوری تشریح کرتا الشعراء يتبعهم الغاوون ألم ترى أنهم في كل واد يهيمون وأنهم يقولون ما لا يفعلون شعراء کی پیروی بہکنے والے کرتے ہیں وہ کہتے ہیں عمل نہیں کرتے ہر وادی میں گھومتے ہیں کئی افکار ہیں نا کئی مضامین ہیں کئی سبجیکٹس ہیں کئی آبجیکٹس ہیں موضوعات الگ الگ ہیں شعر کہنے والے بھی الگ الگ ہیں فی کل وادن یہیم
मगर उसके साथ चूंकि मिजाज कुरान साजगार है वजन के, इसलिए जरूरत थी कि इल्लल्लज़ीना आमनू, मगर वो शुअरा जो ईमान लाए, वो अमलुस सालिहा और अमल सालिह किया, वस्कुरुल्लाह कसीरा और अल्लाह का बहुत जिक्र करते रहे, वंतसरू मिन बादे मा ज़ुलमू, और वो शुअरा जिन्होंने मजलूम की नुसरत की। आप देख, नबी शायर नहीं है, इसलिए शायर नहीं है कि शायर अपने मसाई को बुलंदी पर ले जाके पहुंच जाता है और तखयलात में वामांदा और दरमांदा हो जाता है। हम ये वही नाजिल कर रहे हैं, इसको शेर न समझो, मगर शेर में बुराई नहीं है अगर मजलूम की हिमायत के लिए। तो ये बहुत गौर से सुनिए, एक मुख्तसर सी तकरीर है, बशर्त है याद रहेगा। ये सूरह शुअरा की आखिरी आयत, अश्शुअरा यत्तबिउमुल गाऊन अलम तर अन्नहुम फी कुल्ली वादिन यहीमून وَإِنَّهُمْ يَقُولُونَ مَا لَا يَفْعَلُونَ إِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ وَذَكَرُوا اللَّهَ كَثِيرًا وَانْتَصَرُوا مِنْ بَعْدِ مَا ظُلِمُوا وَسَيَعْلَمُ الَّذِينَ ظَلَمُوا أَيَّ مُنْقَلَبٍ يَنْقَلِبُونَ. یہاں آ کے سورہ ختم ہو گیا، سورہ شعراء یہاں آ کے ختم ہو گیا کہ قریب ہے کہ ظالم جان لیں گے کہ ان کو ہم کس کروٹ ڈھکیل دینے والے ہیں، उनको हम किस करवट गिरा देंगे, कहां मुनकलिब कर देंगे। करीब है जालिम जान है, मगर जो शुअरा बहकते हैं मुख्तलिफ वादियों में दौड़ते हैं, मुख्तलिफ अवहाम से काम लेते हैं, खबरदार उनकी पैरवी न करना, मगर इल्लल्लज़ीना मगर साहिबाने ईमान जो अमल सालेह करे, वो ज़िक्रुल्लाह कसीरा और अल्लाह का जिक्र करते रहे, वंतसरू मिन बाद मा ज़ुलमू, अजीब टुकड़ा है, मजलूम की नुसरत करे। तब आपने देखा अगर किसी का रुख हयात ही ये रहे, मेरी तकरीर का पहला जुमला, अगर किसी का रुके हयात ही ये रहे, उठते बैठते चलते फिरते किसी मजलिस में किसी महफिल में मजलूम का जिक्र हो जाए, बड़ी अजमत है, बड़ी अजमत है। वंतसरू मिन बाद मा ज़ुलमू, यानी अल्लाह ने इजाजत दे दी उस तहदीद के बाद। कुरान शेर नहीं है, मगर शेर कहने वालों मजलूम की मदद करो, मजलूम की मदद करो, और करीब है कि हम जालिमों से बदला लेंगे, तुम हमारा साथ दो, तुम हमारा साथ दो नुसरत मजलूम। हमने शेर और अदब की तारीख को देखा है, जाहिर है के अरब शुअरा, अजम के शुअरा, फारसी और उर्दू के हमारे हिंदुस्तान के शुअरा, ये सब काबिले जिक्र हैं इस एतबार। लेकिन जिसका रुख हयात मुअय्यन हो जाए, रुख हयात आप समझें, रुख हयात को समझने के लिए मुल्ला हादी सब्जवारी का ये शेर याद रखिए, बहुत मुख्तसर सा शेर है, जरा सी बहर में है और याद रखने के काबिल है, फारसी में। मुल्ला हादी सब्जवारी हमारा मशहूर फलसफी गुजरा है, उसने कहा रुख हयात ये है, यानी हम अजा बा हमक दर हमकार, यानी हम अजा बा हमक
در حمقات میدار نهفتا چشم دل جانب یار. یعنی حمجا با حمقات در حمقات میدار نهفتا چشم دل جانب یار. چھپا کے دل کی نگاہ کو فقط دوست کی طرف رکھو. کہیں اٹھو کہیں بیٹھو کسی کے ساتھ بات کرو. یہ ملا حادی سبزواری کا شعر ہے رخ حیات کو بتلانے کے لیے. سورہ بقرہ میں ایک آیت موجود ہے لکل وجہتن ہوا مولیہا. ہر ایک کے لیے ایک سمت ہے اور وہ اسی کی طرف متوجہ رہتا ہے. یہ قرآن لکل سورہ بقرہ وجہتن ہوا مولیہا. ہر ایک کے لیے ایک رخ حیات ہے وہ اسی طرف متوجہ ہے. اب آپ سمجھ گئے رقیہ ہے. اب میں اس کو مثالوں سے سمجھاؤں اور آپ کے لیے دعا کروں. غالباً 26 مئی 1843 آزردہ نے ایک مشاعرے کا اعلان کیا. مفتی صدر الدین آزردہ. یہ تاریخ ادب ہے. 26 مئی 1843 آزردہ نے ایک مشاعرے کا اعلان کیا اور عرفی کا مصرع دے دیا غزل کے لیے صد سال می تواں بتمنا گریستان. امیدوں میں 100 برس بھی آدمی رو سکتا ہے. مشاعرے میں جمع ہونے والے سب کے سب اپنی اپنی سمت پر, سب کا اپنا اپنا رخ حیات. مومن کا مومن آزردہ حسرتی اور وہ سب کے سب جو غالب کے ہم خیال نہیں تھے. اب غالب غزل پڑھنے کے لیے مشاعرے میں بلائے گئے ہیں. عرفی کا مصرع سامنے ہے. مگر ان سب کی صورت کو دیکھ کے کہا, کیونکہ رونے کا تذکرہ کیا اس لیے 63 شعر میں نے حسین ابن علی کے لیے کہے. آپ نے دیکھا کوئی ہم خیال نہیں ہے. سننے والا کوئی ہم رنگ نہیں ہے. یہ تاریخ یاد رکھیے, سن رات یاد رکھیے. 26 مئی 1843 آزردہ کا مشاعرہ, ان کے گھر کا عرفی کا شعر 7 سال می تواں بتمنا گریستن, اور اس کے بعد بے اختیار غالب کا یہ کہ ننگ رشکا ادم بابر کے در حد وسعے میں تو رش کرتا ہوں اس ابر پر کہ اسی کی حدوں میں ہے پر خاک کربلا محلا گری. رشکا ادم بابر کے در حد وسعے پر خاک کربلا محلا گری. یہ غالب کا فارسی دیوان بازار میں موجود ہے. 63 شعر گن لیجئے. اور اس میں ایک شعر وہ کہا جو سب کے عقائد کے خلاف تھا. سب کے عقائد کے خلاف تھا اور پھر مشاعرہ غزل کے لیے بلایا گیا. دیکھیے سمجھنے کی کوشش نوجوان طبقہ کرتا ہے. بزرگوں سے تو یہ کبھی درخواست نہیں کی جاتی. بزرگ کو مجھ سے زیادہ سمجھ رہے ہیں. صرف حافظے کو تازہ کر رہا ہوں. عجیب شعر کہہ دیا. غالب کہتے ہیں مزد شفاعت صلہ صبر خون بہا. شفاعت کی مزدوری اپنے صبر کا صلہ اور اپنا خون بہا. ہی جس کسی نہ خاصتا الا گریستا.
मुझे शफातो सिलाए सब्रो खू बहाओ कथी न खासा इल्ला ग्रीसन। अपनी शफात की मजदूरी नहीं मांगी मगर कहा रोलो। आपने कहा रुके हयात गैरों की महफिल मगर निडर इंसान बेबाक इंसान अपना फरीदा अदा करता है। मेरे मरहूम अजीज भी इसी रविश पर थे इसलिए यह बात याद आई। उनका भी यही रुखे हयात इंतजार मजलूम। बहरहाल जब वक्त मिले मौका मिले तो बहुत सी बातें सामने आएंगी। अभी वक्त नहीं है मगर अब इन्हीं बातों को देखिए कि गालिब ने जो जमाना पाया है वो इंतहाई तासुब का जमाना है। बादशाह हम अकीदा नहीं है, साथी हम अकीदा नहीं है, इस्लाह लेने वाले हम अकीदा नहीं है, मगर आलम यह है कि दीवान के आगाज से लेके अंजाम तक कसीदे में नहीं गजल में गजल ऐसा मालूम होता है बैठे बैठे गालिब को अली याद आते। एक अजीब बात गजल कह रहे हैं गजल कह रहे हैं गजल में क्या इम्कान है। मगर जब रुके हयात मुअय्यन हो जाए मुझे एक वाकया और भी याद है। 1926 में उस्ताद सुल्तान जलील मानकपुरी ने एक मुशायरा किया और मिसरा दिया कभी हम उनको कभी अपने घर को देखें। सब गजल पढ़ रहे थे। एक बुढ़ा 87 बरस के सिंका शायर मजहर अली नूर उसने कहा हुजूर मैं भी अपनी गजल पढ़ूं। उसने गजल शुरू की और कहा गजल से मुझे काम नहीं मुझे काम तो फकत इस शेर से है। कभी हम उनको कभी अपने घर को देखते हैं और इसमें शेर कहा यह तिफले आश तमाशा है नौके मिजगा पर यह तिफले आश तमाशा है नौके मिजगा पर सिना पे हम अली असगर के सर को देखते हैं। मुअय्यन हो गया यह तिफले आश तमाशा है नौ के मिजगा पर सिना पे हम अली असगर के सर को दे। यही वो मंजिल है कि जहां एक मर्तबा आए कुरान के एतबार से लिकुल्लिन विजहतुन हुआ मुवल्लीहा जब रुखे हयात मुअय्यन हो जाए तो फिर आदमी बेबाक होता है बेखौफ जाता है। कोई महफिल सही कोई मजमा सही तौहीद पर गजल हो रही है अरे बखलाओ मला हूँ ये तो हंगाम अदा बा हम अपी गुफ्तगु दी हम अबा माजरा और साथ ही दूसरा शेर कहा बजमे तुरा शमो गुल हस्तगी बू तुराओ गालिब बदने तुरा शमो गुल हस्तगी पुतरा सादे तुरा जेरो बम वाकया करबला। बदने तुरा शमो गुल हस्तगी पुतरा सादे तुरा जेरो बम वाकया करबला। गजल पढ़ रहे हैं खुदा की कसम याद रखने के काबिल है। इसको दोबारा मैं दोहरा रहा हूं गुज़िश्ता साल खालिद इनहाल की मजलिस में मैं ये शेर पढ़ चुका आज जरूरत की वजह से और महसूस करते हुए जरूरत को फिर पढ़ू। शेख ही रदीफ है और गजल पढ़ रहे हैं गालिब शेख ही रदीफ कहते हैं बहसो जदल बजाओ मान
मैं कहता छू एक अंदरन वैसो जतल को हटाओ, एक ऐसा मैखाना ढूंढो जहां कस न फसस जमल न जत कस सुखन फिदक न हा। अब ऐसी जगह चलो जहां जमल और फिदक की गुफ्तगू न हो। क्या इशारा किया आपको मालूम है, सारे आज तक परेशान है। सारे उसका आज तक परेशान है कि शेर की शरह क्या करे। पैसो जदल बजाओ मन, मैं कदा जू ये कंदरन कस न फसस जमल नजर कस सुहन फिदक न खा। न जमल की गुफ्तगू हो न फिदक की बातें हो वहां चलो। क्यों गालिब, ये जमल याद आया क्यों? और गजल में ये फिदक पे नजर कैसे गई? यानी मतलब ये है कि मजलूम की नुसरत करने वाला छेड़ रहा है। अरे पूछ तो, मजलूम की नुसरत करने वाला छेड़ रहा है, पूछ लेना ये जमल क्या है, फिदक क्या है। आपने देखा दाल की नदी, मैं एक तबसरा कर रहा हूं पूरे दीवान, दाल की नदी। और दाल की नदी में एक मरतबा अजीब रंग से कहा कि देखू तपीदन गुल्हा, देखू तपीदन गुल्हा, नशाओं ने एक रंगी, गुलों का लहू में तड़पना एक रंगी की अलामत है। चमन अदाए शहीदान करबला दार, दाल की नदी, देखो तपीदन गुल्हा, नशाओं ने एक रंगी, चमन अदाए शहीदान करबला दार। देखिए इस जुरत को देखिए, आज गजल को शोहरा से एक मरतबा ये पूछा जाए कि गजल पढ़ते पढ़ते हिम्मत है किसी में, हिम्मत है किसी में कि एक मरतबा मुतवज्जे हो जाए उधर। फिर दाल की नदी, अब चलिब खाजगी हाय जहां नंगे मनस, गालिब ये सारी दौलतें दुनिया मुझे दे रही है, मैं ठुकरा रहा हूं क्यों? इसलिए करनबा सलमान और बूजर ख्वाजा ताशम करदान, मुझे तो सलमान और बूजर का साथी बनाया है। आप देख रहे गजल है, मैं ख्वाजा की हाय जहां को ठुकरा रहा हूं इसलिए कि सलमान और बूजर का साथी हूं। अब कोई पूछे कि सलमान कौन है बूजर कौन है, अब इसी तरह से आगे बढ़ जाए। और उस मंजिल पर पहुंचकर बेख्तियार गालिब ने नजीरी की गजलों पे गजलें दिया के कायदे आसमां पे करदानी, खदाओं पे गर्दिश रसले गांव पे करदानी। और यह मतला कह के एक मरतबा कहा, वह सब हैं हसरती मोमिन खां मोमिन आजुर्दा उलाई सब के सब है। एक मरतबा कहा से हैदरे मनो तू, तू भी हैदरी है मैं भी हैदरी हूं। हैदरे मनो तू जमा अजब नबुवत गराफ्ताब हुए खावरा बेगरदाने। जमीन की नदी, ये हैदरे मनो तू, वो और मैं दोनों हैदरी हैं। देखिए किस तरह से दावत दे रहा है, दावत दे के घबराओ नहीं, तुम भी हैदरी मैं भी हैदरी, हम दोनों से अजब नहीं है अगर आप साफ को पलटा दे। दुनिया हैदर के लिए परेशान है कि पलटाया कि नहीं पलटाया।
हैदरे मनो तू जमाओ अजब नबुवत गराओ खावराओ बिगरदान। मिसी मीन की रदीफ में एक मरतबा अपने मकाम को जाहिर अपना मकाम कि मैं क्या तो अर्जंदा गौहरी चुभन अंदर जमाना नहीं मुझसे बेहतर दुनिया में कोई मोती नहीं है, जेब देने वाला कोई मोती नहीं है मुझसे बेहतर। अर्जंदा गौहरी चुमन अंदर जमाना नहीं मगर क्या चाहता हूं खुद रहा बखा के रह गुजरे हैदराबाद का नाम। तमन्ना ये है कि इस मोती को हैदर के पांव की मिट्टी में मिला दूं। रुके हयात देख रहे अर्जंद गौहरी चुमन अंदर जमाना नहीं खुदरा बखा के रह गुजरे हैदर अफगान। हैदर की खाक में मिला दू पांव की खाक में अपने आप को मिला दू इसमें मन बुवत गालिब तीन की रदी गजल। मैं कसीदे नहीं मतला रहा हूं लेकिन कसीदे की मंजिल और है जहां ममदूह मुअय्यन है या गजल है कि कुल्ले वादिन यही मून हर वादी में फिर रहे हैं मगर रुके हयात एक है। इसमें मन बहुत गालिब ये देखिए ये गालिब की हमागीरी है इल्म की कि लफ्ज अबू तालिब जब अली के साथ आएगा तो अभी आएगा अली इब्ने अभी का मगर ये गालिब का तसर्रुफ है और ये यादगार का। इसमें मन बुवत गालिब या अली अबू तालिब देखिए तरकीब देखिए या अली अबू तालिब नीस बखल बा तालिब। अगर कोई मांगेगा तो बखल नहीं करूंगा इसमें आजम अजबनपुर विरद मन बुवद गालिब विरद मन बुवद गालिब या अली अबू तालिब मेरा विरद है या अली विरद मन बुवद गालिब या अली अबू तालिब नीस बखल बा तालिब इसमें आजम अजमनपुर। आपने देखा कि ये वो मंजिल है बाज मरतबा गजल शुरू करता है अली के नाम से मैं उठा के देख बर लबे या अली फरा बादा रवाना करता है या अली कहते हुए हमने अपने आप को मस्त कर लिया। बर लबे या अली फराए बादा रवाना करता है बहरहाल तूल का डर है गुफ्तगू को मुख्तसर होना चाहिए। एक मैंने खाका दिया है एक सिनॉप्सिस तैयार किया है आप उस पर गौर करें कि बेखतर जाने वाला तौहीद के दीवान को शुरू करता है तो वहां भी कहता है कि फल में तुरा आबो गिल शमोगुल हस्तगी बू तुरा साजे तुरा जीरो बम वाकया करबला और गालिब ने दीवान जब खत्म किया तो दीवान अली के नाम पे खत्म। ये एक अजीब रुख हयात है गजल का दीवान गजल का दीवान तुफैले ऊस आलम उसी के सदके में दुनिया है गालिबा दीगर रमीदानम मुझे इसके सिवा कुछ नहीं मालूम उसी के सदके में दुनिया है। तुफैले ऊस आलम गालिबा दीगर नमी दानम गरज खाकस आदम पाए नामे भू तुराबस्ती ये की रदी। अगर आदम भी आगाज है तो पाए नामे भू तुराब है। तो आपने देखा मैं अपने उन अहबाब की खिदमत में माजरत खा हूं जो मुमकिन है
अपने लिए एक जुदागाना महल फिक्र रखते हूँ अकायद के एतबार से, मगर मैंने एक हमगीर बात की है। गालिब का दीवान छपा हुआ मौजूद है और गालिब की 100 साल यादगार आप मना चुके हैं, और इस एतबार से अब आप समझ जाएंगे जिसका रुख हयात जिधर हो वो बातें करते करते पलटता है, कसीदे की जरूरत नहीं। यही रंग इकबाल का था, यही रंग इकबाल का था। इसका अंजाम क्या है ये खुदा ही जाने, अंजाम तो गुफ्तगू करने वाले हम कौन है, मगर जाहरी एतबार से हमने देखा गजल हो रही है, गजल। और फिर गजल में बे अख्तियार ऐसे अशार का आना, न सती जगा है जहां नहीं, न हरीफ पंज फिगन नए, वही फितरत असदुल्लही, वही मरहबी वही अंतरी। गजल है, न सती जगा है जहां नहीं, न हरीफ पंज फिगन नए, वही फितरत असदुल्लही, वही मरहबी वही अंतरी। और जहां उन्होंने अपने सियासी अफकार को पेश किया, और जहां हमारी बड़े बड़े पैगाम रसा सुफरा की सूरत में दुनिया की मुख्तलिफ जबानों में उसके कलाम की नशर इशात की कोशिश कर रहे हैं, उनको तो इकबाल के दीवान को लफ्जन लफ्जन पढ़ना चाहिए, ये देखकर क्या इकबाल को कोई और नाम मिलता ही नहीं, कोई और नाम मिलता ही नहीं इकबाल को। यानी एक अजीब बात अर्ज कर रहा हूं, यानी इतने तफासिर हैं उसके, जाहिर है 14 से ज्यादा आप तक बयाजें छप चुकी हैं, किसी मकाम पर किसी औरत का तस्करा नहीं है सिवा जहरा के। अब दुनिया जो चाहे कह ले, 40,000 हदीसें जो बीबी नकल करती है उसका नाम इकबाल के किसी दफ्तर में नहीं है, मगर जहरा का नाम रुखे हयात। और आज दस्तूरों आइन पर गुफ्तगू करने वाले जहां इतने एहतराम से इकबाल का नाम लेते हैं, वह कम अज कम इकबाल की एक बात को तो याद रखें, पढ़ के खैबर से है ये मारिकए दीनो वतन, पढ़ के खैबर से है ये मारिकए दीनो वतन। इस जमाने में कोई हैदर कर्रार भी है? आपने देखा, अब कमाल यह है कि किसी की यह भी मजाल नहीं कि हम हैदर बनेंगे। देखिए रुख हयात जब मुअय्यन होता है तो दोस्त का अदब कितना है, दोस्त का एहतराम कितना है। और यह फिक्र का मेरा आखिरी हिस्सा, वो यह ना कहे हम भी हैदर बनेंगे, कुछ और बन जाए परवाह नहीं है, जो बहादुर बन जाए। इस्लाम में बहुत बड़े बड़े बहादुर गुजरे, बड़े बड़े तलवार के धनी गुजरे, वो जो चाहे बन जाए। हैदर के मुतालिक नहीं कह सकते, इसलिए कि इकबाल का फैसला है। इकबाल कहता है 1,000 खैबरों सदगुना अजदरा सीजा, यहाँ अजदर भी है खैबर भी है, वह बचपन ये जवानी। हजार खैबरों सदगुना अजदरा सिंजा, यहाँ 1,000 खैबर हैं, 1,000 किस्म के अजदर हैं, ना हर के नाने जवी खुर्द हैदरी दानत। अब हर शख्स
सौ की रोटी खा के हैदर नहीं बन सकता। आपने देखा, अगर कोई सौ की रोटी खाने लगे, इकबाल का एहतराम देखिए, वो मरकज हयात को देख रहा है, वो अपनी सिंध को मुअय्यन कर चुका है। हजार खैबरों सदून आज तरफ सिंह जाओ नहर के नाने जमी खोर हैदरी दानद। जो की रोटी खाने से हैदरी मैसर नहीं आती। और सही माना ये, सही माना ये कि जब रुख हयात मुअय्यन हो जाता है तो वो अपने महबूब को हर जगह देखना चाहता है, हर जगह देखना चाहता है। और फिर ये अख्तियार कहता है दहरहा खैबर शुदस बेहैदरी। हर दायर में एक खैबर है, फकत इसलिए कि हैदर नहीं है। दहरहा खैबर शुदस बेहैदरी, हर जगह खैबर है। खैबर यहूदियों का खला है। यहूदियों का किला है। दायर हाँ खैबर शुदन से हैदरी, और हर दायर आज यहूदी परस्त है। हर जगह खैबरी है। इकबाल का दावा यह है कि हैदरी नहीं है। अब क्या होगा अंजाम कुछ नहीं मालूम। हैदर आए तो सब कुछ हो। दहराओ खैबर शुदस बेहैदरी। तो आपने देखा ले कुल दिन विशतुन हुआ मुवल्लीहा, हर एक के लिए एक रुख हयात है। हमने नबी को शायर नहीं बनाया, मगर शेर को हमने हराम नहीं करार दिया। शेर को हमने ममदू करार दिया है नुसरत मजलूम में। अगर कोई मजलूम की मदद, अगर कोई मजलूम की मदद करे, और ऐसी मंजिल पर इंसान किसी आलम में किसी मंजिल पर, किसी मंजिल पर मशहूर गजल को शायर या गाना, गजल कहते कहते हवा क्या है माजरा क्या है, ये गजल में ये शेर भी है, डूब कर पार उतर गया इस्लाम, आप क्या जाने करबला क्या है। तो गजल को शायर है, और फिर गजल में ये कि अली का बंदा होकर बंदगी की आबरू रख ली, अली का बंदा होकर कहां कहां ये गजल पढ़ी गई होगी। अली का बंदा होकर बंदगी की आबरू रखी, यगाना के लिए क्या दूर था मंसूर हो जाना। रुख हयात मुअय्यन है, बस गुफ्तगू खत्म हुई। इसी तरह मरहूम ने भी अपने रुख हयात का हर जगह ऐलान, हर मौके पहला। वो हर मजलिस में पाबंदी से आते, जब तक यहां थे पटेल पार्क में भी देखा, अलफीन हॉल में भी देखा, हमेशा खड़े होकर तकरीरें सुनते, और फिर अपने जज्बात को वो किसी न किसी शेर में वाजह कर और उसको बयान करके चले जाते। यही जिंदगी थी। हम वक्त निकाले तो एक तवील फहरिस्त होगी हमारे शुआरा की, जिन्होंने अपने आप को वक्त से मजलूम किया है। और फिर मर्सियागो शुआरा का क्या कहें, अनीस का क्या कहना, दबीर का क्या कहना, इनके घरानों का क्या कहना, इनके अजदाद का क्या कहना। आज भी जो कोशिशें हो रही हैं
उनके लिए क्या कहा जा सकता है। किन किन मुजाहिमतों पर काबू पाना पड़ता है ममदू की तरफ जाने के लिए, हुसैन अकेले तकरीबन हर मर्सिया को शायर ने इस मंजर को बांधा है। हुसैन अकेले एक मकाम मेरी भी निगाह में है, आपको भी याद है, और चूंकि तकरीर तसलसल चाहती इसलिए यहीं पर खत्म करूं। फरमाते थे हाथों पर लिए लाशें अगर मकबूल होए बारे खुदा हदिया अहकर, तूने मेरे अजगर को दिया रुतबा अकबर, किस मुंह से तेरा शुक्र करूं अरे मेरे दावर, बंदे पे ये अल्लाह की ताईद हुई है, कुर्बानी है असगर की मुझे ईद हुई। देखिए ममदू सामने है और किसी और के लिए कहा नहीं जा सकता, कहा नहीं जा सकता। लोगों ने बड़ी कोशिशें की, बहुतों के लिए मर्सिए कहे गए, सादी जैसे शायर ने मुस्तासम के लिए मर्सिया कह दिया, आसमां राहब हुआ दरखूब भारत कसमी पर जवाल बुल के मुस्तासम अमीरुल मोमिनीन, मगर मजलूम की नुसरत और है, बादशाही का मर्सिया और है। फरमाते थे हाथों पर लिए लाशें अकर मकबूल हुआ बारे खुदा हदिया रहकर, तूने मेरे अफसर को दिया रुतबा अकबर, किस मुंह से तेरा शुक्र करूं है मेरे दावर, बंदे पर अल्लाह की ताईद थी और बानी अजगर की मुझे ही मिली है, मुझमें थी अब कुदरत के भरे घर को लुटाता, वहां कत्ल हो अजगर इधर अजगर को मैं लाता, तड़के या मेरे हाथ से मैं लब न हिलाता, बाजू हो जुदा हाथ न उम्मत से उठाता। यूं खुश कोई हंगामे तबाही नहीं होता, बंदे पर ये बेलुत्फ़ इरादे, क्या बात कहिए, यूं खुश कोई हंगामे तबाही नहीं होता, बंदे पर ये बेलुत्फ़ इलाही नहीं होता। लश्कर दिया, कुंबा दिया, घर भी दिया तूने, मुख्तार भी तूने किया, अब कर दिया तूने, लश्कर दिया, कुंबा दिया, सब घर दिया तूने, हम शक्ल पैगंबर का पिसर भी दिया तूने, यह हौसला यह दिल यह जिगर भी दिया तूने, क्या फख्र जो प्यारों को रहे हक में दिया है, तेरी ही अमानत को फिदा तुझसे किया। भाई मैंने तीन बंद पढ़े, अब यह चौथा बंद पढ़ रहा हूं, क्या फख्र जो प्यारों को रहे हक में दिया है, तेरी ही अमानत को फिदा तुझसे किया है। गम का मुझे गम है न खुशी मुझको खुशी की, तू सर पे है परवाह नहीं बंदे को किसी की, गम का मुझे गम है न खुशी मुझको खुशी की, तू सर पे है परवाह नहीं बंदे को किसी की। हाँ एक ये हाजत है हुसैन इब्ने अली की, सर नहीं है न देखूं मैं नवासी,
हम का मुझे गम है, न खुशी मुझको खुशी की। तू सर पे है, परवाह नहीं बंदे को किसी की। हाँ, एक ही हाजत है हुसैन इब्ने अली की, सर नंगे न देखूं मैं नवासी को नबी की। बेपर्दा वो जब हो कि मैं पैवंदे जमी हूं, और यूं तेरी मर्जी है तो बाहर, और यूं तेरी मर्जी है, और यही मर्जी इलाही थी कि हुसैन की जिंदगी में ज़ैनब बाहर आ जा, जवान बेटे की लाश उठाए हुए अली अकबर की लाश। हुसैन बैठे हुए थे, एक मरतबा आवाज आई, अली अकबर, ज़ैनब आई। एक मरतबा हम और तीन मरतबा सूरह इख़लास। मोहम्मद वाले मोहम्मद, मरहूम को जवारे मासूम अता हूं, उनके भाइयों को सब्र अता, उनके पसमानदगान को सब्र अता, हमारे अमवात को गौज दे, हमारे जिंदों पर रहम, ताजील फरमा ज़ोर फरमा।